दोस्तों इस बंदे ने मोबाइल पे इस वीडियो को देखा। इस वीडियो को देखकर उसे जरा भी यकीन नहीं हुआ, इसलिए उस सारी गैजेट को ऑनलाइन में ऑर्डर कर खरीद कर लिया और 80 तरह अनबॉक्स कर लिया। अब उस गैजेट को तैयारी करने के लिए काम शुरू कर दिया। हम सब वेट करके देखूंगा उस बंदे ने क्या कर सकता है। चलो भाई जल्दी करो, हमारे हाथ में समय कम है। देखो दोस्तों उस बंदे ने सारी चीज को फिट कर लिया। अब तैयारी की खत्म हुआ, चलो हम देखते हैं क्या सच में उस बंदे ने सक्सेस होगी। उसे देखने से पहले आप लोग शराब और दूध में से कौन पीना पसंद करोगे? मेरी तरह दूध पीने वाला लोग ही इस वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब करें। तो उसी तरह इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके रिमिक्स पर क्लिक करके यूज द साउंड पर प्रेस करोगे तो इसी तरह मैजिक होगा। अरे वाह, इस बंदे तो सक्सेस होकर